देखो बच्चों, ये है डॉल्फिन। इंग्लिश में इसको डॉल्फिन कहते हैं, हिंदी में इसको डॉल्फिन कहते हैं। डॉल्फिन बहुत समझदार और दोस्ताना जीव है। ये पानी में खेलते कूदते रहते हैं और झुंड में तैरना पसंद करती हैं। देखो बच्चों, ये है शार्क। इंग्लिश में इसको शार्क कहते हैं, हिंदी में इसको शार्क कहते हैं। शार्क तेज और ताकतवर शिकारी है। इसके नुकीले दांत और मजबूत पूंछ इसे तेज तैरने में मदद करते हैं। देखो बच्चों, ये है व्हेल। इंग्लिश में इसको व्हेल कहते हैं, हिंदी में इसको व्हेल कहते हैं। व्हेल समुद्र की बहुत विशाल जीव है। ये शांत स्वभाव की होती हैं और बड़े समूहों में सफर करती हैं। देखो बच्चों, ये है ऑक्टोपस। इंग्लिश में इसको ऑक्टोपस कहते हैं, हिंदी में इसको ऑक्टोपस कहते हैं। ऑक्टोपस के 8 हाथ होते हैं। ये खतरे में रंग बदलकर खुद को छुपा लेता है। देखो बच्चों, ये है जेलीफिश। इंग्लिश में इसको जेलीफिश कहते हैं, हिंदी में इसको जेलीफिश कहते हैं। जेलीफिश मुलायम और पारदर्शी होती है। ये धीरे धीरे पानी में बहती है और इसके हाथ हल्की झुनझुनाहट पैदा कर सकते हैं। देखो बच्चों, ये है सी टर्टल। इंग्लिश में इसको सी टर्टल कहते हैं, हिंदी में इसको समुद्री कछुआ कहते हैं। समुद्री कछुए का खोल बहुत मजबूत होता है। ये कई सालों तक जीवित रहते हैं और दूर दूर तक सफर करते हैं। देखो बच्चों, ये है क्लाउन फिश। इंग्लिश में इसको क्लाउन फिश कहते हैं, हिंदी में इसको क्लाउन फिश कहते हैं। क्लाउन फिश छोटी, चमकीली और एनीमोन में रहने वाली प्यारी मछली है। देखो बच्चों, ये है स्टार फिश। इंग्लिश में इसको स्टार फिश कहते हैं, हिंदी में इसको तारा मछली कहते हैं। तारा मछली तारे जैसी दिखती है। ये समुद्र की सतह पर धीरे धीरे चलती है। देखो बच्चों, ये है सी हॉर्स। इंग्लिश में इसको सी हॉर्स कहते हैं, हिंदी में इसको समुद्री घोड़ा कहते हैं। समुद्री घोड़ा आकार में छोटा होता है और अपनी घुमी हुई पूंछ से चीजों को पकड़ लेता है। देखो बच्चों, ये है लॉबस्टर। इंग्लिश में इसको लॉबस्टर कहते हैं, हिंदी में इसको झींगा मछली कहते हैं। लॉबस्टर के 2 बड़े पंजे और सख्त खोल होता है। ये समुद्र की गहराई में रहता है। देखो बच्चों, ये है क्रैब। इंग्लिश में इसको क्रैब कहते हैं, हिंदी में इसको केकड़ा कहते हैं। केकड़ा तिरछा चलने वाला मजेदार जीव है। इसकी पकड़दार पंजे बहुत मजबूत होते हैं। देखो बच्चों, ये है स्क्विड। इंग्लिश में इसको स्क्विड कहते हैं, हिंदी में इसको विद्रूप कहते हैं। विद्रूप तेजी से तैर सकता है और खतरे में स्याही फैलाकर भाग जाता है। देखो बच्चों, ये है मैनटी। इंग्लिश में इसको मैनटी कहते हैं, हिंदी में इसको समुद्री गाय कहते हैं। समुद्री गाय बहुत शांत और बड़ी होती है। ये पानी में धीरे धीरे तैरती है। देखो बच्चों, ये है स्टिंगरे। इंग्लिश में इसको स्टिंगरे कहते हैं, हिंदी में इसको स्टिंगरे कहते हैं। स्टिंगरे का शरीर चपटा होता है और ये रेत में छिपकर आराम करता है। देखो बच्चों, ये है पेंगुइन। इंग्लिश में इसको पेंगुइन कहते हैं, हिंदी में इसको पेंगुइन कहते हैं। पेंगुइन उड़ नहीं सकते, लेकिन तेजी से तैरते हैं। ये बर्फीले इलाकों में रहते हैं। देखो बच्चों, ये है सी ऑटर। इंग्लिश में इसको सी ऑटर कहते हैं, हिंदी में इसको समुद्री ऊद कहते हैं। समुद्री ऊद खेलना पसंद करते हैं। ये पानी में तैरते हुए पत्थरों से खाना तोड़ते हैं। देखो बच्चों, ये है वॉलरस। इंग्लिश में इसको वॉलरस कहते हैं, हिंदी में इसको वॉलरस कहते हैं। वॉलरस बड़े दांत और भारी शरीर वाला जीव है। ये ठंडे समुद्री इलाकों में रहता है। देखो बच्चों, ये है कोरल। इंग्लिश में इसको कोरल कहते हैं, हिंदी में इसको मूंगा कहते हैं। मूंगा कई छोटे जीवों से मिलकर बनता है और समुद्र को रंगीन बनाता है। देखो बच्चों, ये है मोरे ईल। इंग्लिश में इसको मोरे ईल कहते हैं, हिंदी में इसको समुद्री सांप कहते हैं। समुद्री सांप लंबा और फुर्तीला होता है। ये चट्टानों में छुपना पसंद करता है। देखो बच्चों, ये है एंगलर फिश। इंग्लिश में इसको एंगलर फिश कहते हैं, हिंदी में इसको एंगलर फिश कहते हैं। एंगलर फिश गहरे समुद्र में रहती है और अपने चमकीले हिस्से से शिकार को आकर्षित करती है।